10 बजने ही वाले हैं, देख सकते हो आप 9:55 हो चुके हैं और गाड़ी लगने वाली। शकूर बस्ती से गाड़ी चलती है, पहुंचेगी जल्दी ही यहाँ पे। दोस्तों दिल्ली जंक्शन पे ना प्लेटफॉर्म नंबर 12 और 13 पे कन्फ्यूज़न है। मैं आपको बता दूँ, ये प्लेटफॉर्म नंबर जैसे 11 है तो यही 12 है। और एक और चीज़ बता दूँ, 11 ये है, 12 ये है, लेकिन 12 के साथ साथ 13 भी यही है। 12 और 13 प्लेटफॉर्म नंबर एक ही है। जो प्लेटफॉर्म नंबर 12 है ना, वो आपके पीछे साइड 12 प्लेटफॉर्म नंबर पड़ जाता है और आगे साइड 13। अगर आपको ट्रेन पकड़नी है तो आप मिड में खड़े हो जाना, जिससे कि कन्फ्यूज़न नहीं रहेगी और आपकी ट्रेन आपके पास मतलब आप अच्छे से बोर्ड कर सकोगे, वरना कन्फ्यूज़न हो जाएगी अगर आपके पास लगेज वगैरह एक्स्ट्रा है तो। वैसे आप चाहो तो शकूर बस्ती से भी ट्रेन पकड़ सकते हो, लेकिन पुरानी दिल्ली से भी पकड़ सकते हो। बस हमारे नियर बाय पुरानी दिल्ली था तो इसलिए हमने पुरानी दिल्ली से ये ट्रेन पकड़नी है। वैसे आपको अगर अच्छा लगे और आपको सीट वगैरह मतलब आपको जहाँ से कंफर्ट हो वो आप वहाँ से ट्रेन पकड़ सकते हो। वैसे जहाँ से ट्रेन स्टार्ट होती है ना, वहाँ पे सीट के चांसेस मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो आप अगर चाहो तो शकूर बस्ती से भी ये ट्रेन पकड़ सकते हो, मसूरी एक्सप्रेस।